ગરબા નિહાળવા અમદાવાદ પહોંચ્યા સંજય દત્ત અદાણી રિયલટી બેલ્વેડેર ગોલ્ફ એન્ડ કન્ટ્રી ક્લબ દ્વારા ફોક ફ્યુઝન ગરબા સાથે નવરાત્રિની ભવ્ય ઉજવણી કરાઈ જેને માણવા દિગ્ગજ અભિનેતા સંજય સહિત અન્ય અમદાવાદ પહોંચ્યા જેમ જેમ નવરાત્રીની પૂર્ણાહુતિ નજીક આવી રહી છે તેમ તેમ ખાસ કરીને ગરબા પ્રેમીઓમાં ઉત્સવનો ઉત્સાહ વધી રહ્યો છે અદાણી શાંતિગ્રામ ટાઉનશીપમાં બ્લેવેડેર ગોલ્ફ એન્ડ કન્ટ્રી ક્લબના સભ્યો મહેમાનો અને ગરબા પ્રેમીઓ માટે ફોક ફ્યુઝન ગરબા બે હજાર પચીસમાં ભવ્ય નવરાત્રી મહોત્સવનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું જેમાં મોટી સંખ્યામાં ખેલૈયાઓ નવરાત્રીના ગરબામાં જોડાયા હતા આ પ્રસંગે પ્રસિદ્ધ અભિનેતા સંજય દત્ત સાથે પ્રખ્યાત કોમેડિયન રાજપાલ યાદવ અભિનેતા વિનીત સિંહ અને ગરબા જોવા ગુજરાત પ્રથમવાર આવેલા અભિનેત્રી પૂજા અને જીએસ

और आ, मैं भी माता रानी में बहुत मानता हूँ और मैं यहाँ आया हूँ केशव भाई ने बुलाया अंकुल ने बुलाया और मैं इतना ही कहना चाहता हूँ जहाँ पे भी ये बुलाएंगे मैं वहाँ हूँ ता नहीं वहाँ जाके ही पता चलेगा कि क्या करना है पहले मैं माता से ये प्रार्थना करूँगा कि बारिश हो जाए बस इंजॉय करने वाला हूँ काफ़ी टाइम के बाद यहाँ आया हूँ और आ, आज मजा करूँगा जाऊँगा देखूँगा मिलूँगा सबसे बेस्ट हाँ घाटिया भक्ति माँ बहुत हर जब जब मेरा बीस पच्चीस साल से गुजरात हमेशा लगभग लगभग हर नवरात्रा में आना हुआ ही है कभी अहमदाबाद कभी वडोदरा कभी सूरत अहमदाबाद में ज्यादा चक्कर लगे और मैं नवरात्रा में गुजरात आना बहुत अच्छा लगता है प्राउड फील करता हूँ राकेश भाई हमारे मनीष भाई हमारे आज विनीत भाई के साथ पूजा जी के साथ में में संजू बाबा के साथ बहुत सारे लोग हैं जिन और आप सबके साथ में आज हमें भी शाम को माता रानी के डांडिया में होने का सौभाग्य मिला है जैसा विनीत ने कहा कि आज थोड़ी बारिश ज्यादा हो रही है लेकिन गुजरात में डांडिया करना हो और थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही हो तो उसका मजा ही दूसरा है सोने पर सुहागा है अच्छे से खूब डांडिया माता रानी का खूब इंजॉय कीजिए खूब अपने आप को माता रानी में रमिए और पूरे विश्व की कल्याण की कामना करें। आ मैं तो बहुत सारी उम्मीद के साथ आया हूँ नवरात्रि में पहली बार अहमदाबाद आया हूँ और बहुत अच्छा लग रहा है बहुत सारे नए मित्र भी बन रहे हैं और बहुत सारे पुराने मित्रों से मिलने का मौका मिल रहा है नवरात्रि अपने आप में एक अद्भुत ये नौ दिन होते हैं जिसमें जो कहा जाता है ना शिव और शक्ति ये दो शक्तियां जो है ये मिल के पूरे संसार को चलाती हैं तो जो शक्ति है वो माँ है तो उनका ये पूरा पर्व है नौ दिन तक हम हवन करते हैं पूजन करते हैं जप करते हैं घर में पूजा पाठ चलती है जैसा राजपाल भाई ने बोला शारीरिक रूप से भी एक शुद्धिकरण चलता है और मानसिक रूप से भी एक शुद्धिकरण चलता है और ये शुद्धिकरण जब शरीर का होता है तो शरीर बहुत अच्छे से कार्य करता है तो इसके पीछे बहुत सारी चीजें हैं जो कहा गया है कि स्वास्थ्य के लिए शरीर के लिए कहा गया है कि धर्मार्थ काम मूल मुत्तम धर्म अर्थ काम मोक्ष, इसका मूल है आरोग्य आरोग्य जो है ये सिर्फ फिजिकल नहीं होता क्योंकि जो हेल्थ की डेफिनेशन कही गई है आयुर्वेद में बहुत पहले कही गई सम दोष समाग धातु मलग्रिय प्रसन्न आत्मनिर्यात मनख स्वस्थि थे तो इसमें फिजिकल हेल्थ और मेंटल हेल्थ हर हेल्थ की बात की गई थी और ऋषियों ने हज़ारों साल पहले ये बात कही बहुत बाद में एलोपैथ की तरफ से जो डब्ल्यू की तरफ से हेल्थ की डेफिनेशन आई हेल्थ इज अ कंप्लीट स्टेट ऑफ फिजिकल मेंटल सोशल एंड स्पिरिचुअल एंड स्पिरिचुअल बहुत बाद में जुड़ा है एंड स्पिरिचुअल वेलबींग एंड नॉट नॉटरलीस ऑफ एनी डिजीज एंड इन्फॉर्मिटी हमारे देश में ऋषियों को बहुत पहले इन चीजों का आभास था कि कब देशकाल परिस्थितियाँ जब करवट लेती हैं एक मौसम से दूसरे मौसम की तरफ जाते हैं तो शरीर का शुद्धिकरण क्यों जरूरी है और वो सब कुछ उत्सव के साथ होता है इसलिए हमारे देश में आप देखेंगे बहुत सारे उत्सव मनाए जाते हैं और उसके पीछे ऐसे गूढ़ रहस्य जिसे उन लोगों ने हमारे समाज को दिया आज नवरात्र में માતાજીની ભક્તિમાં રંગાઈ જઈ અને આપણું કલ્ચર એમના મનમાં સમાજ માટે કરવાની ખૂબ જ ભાવના છે ઈચ્છા છે અને નવી જનરેશન માટે શું સંસ્કૃતિ જાળવવા માટે શું કરવું જોઈએ એ મેસેજ આપશે બધાની સાથે દાંડિયા કેળશે અને ગુજરાતી આશ્વાસ માણશે એ પણ વાત થઈ એમને જે ઓરિજિનલ જે ગરબા થતા હતા દાખલા તરીકે આપણે આ નવરાત્રીમાં પહેલા દિવસે અતુલ પુરોહિત જે રીતે લાઈન શેરી શેરી ગરબા ગરબા કર્યા હતા એ એમને પસંદ છે અને એના આપણા જે જૂની સંસ્કૃતિ જાણવા માટેના પ્રયત્નો વધારે સ્ટ્રોંગ કરીશું એ બધા જ આપણા જે સંસ્કાર છે જળવાઈ રહેવા જોઈએ ફેમિલી માટેનું બોન્ડિંગ ધર્મ પ્રત્યેની ભાવના

जो मैंने खाया ढोकला दो, पात्रा जलेबी खाएंगी सब एंड uh, उन लोगों ने वो गरबा का स्टेप भी सिखाया तो आई थिंक मोर देन गिविंग समथिंग हियर यहाँ कुछ ज्ञान देने के बजाय मैं कुछ लेके जाना चाहूँगी जो मैं लेके जा रही हूँ ऑलरेडी तो आई एम वेरी वेरी हैप्पी ये मेरा पहला विजिट है अहमदाबाद में स्पेशली ड्यूरिंग दिस वेरी स्पेशल इवेंट एंड ओकेजन बोलू तो मुझे इसकी अहमियत यहाँ आकर पता चली है और आई वॉज आई एम स्टिल लुकिंग फॉरवर्ड कि मैं वहाँ जाऊँ और देखूँ uh, क्योंकि मैंने इतना सुना है गरबा के बारे में कि लोग सारे लोग चाहे लड़की हो चाहे uh, मे, मेल हो फीमेल हो सारे मग्न हो के खेलते हैं और मैं वो फील करना चाहती हूँ क्योंकि मैंने आज तक अनफॉर्चुनेटली फील नहीं किया बट थैंक्स टू हिम थैंक्स टू दिस इवेंट कि मैं आज यहाँ आ पाई और uh, मैं यहाँ वो फील करूंगी वो एक्सपीरियंस करूंगी वो जादू वो एनर्जी एंड वो मैं यहाँ से लेकर जाऊंगी अपने साथ जो मैं हमेशा जिंदगी